very good morning to everyone. So, today is my second day in Jaipur and first fam flight. आज मेरी पहली fam flight है and I am a little nervous and excited also कि कैसे कैसे सब जाएगा. I hope everything goes well. So आज मैं जल्दी उठ गई थी because बहुत कुछ प्रिपरेशन करना था, ब्रेकफास्ट करना था, थोड़ा बहुत पढ़ाई करनी थी एंड फ्रेश वगैरह होना था, रेडी होना था, बहुत कुछ था. सो आई विल बी लीविंग फ्रॉम हेयर अराउंड 12 और 12:30. राइट नाउ इट्स 9:30, सो अभी काफ़ी टाइम है. आई हैव ऑर्डर्ड माई ब्रेकफास्ट इन द रूम, थोड़ी देर में आने ही वाला होगा. So yeah, I am all ready to go on my first fam flight and let's have the breakfast first. उसके बाद मैं ready हो जाऊँगी and yeah. Welcome, man. सो गाइज़ हेयर इज़ माई ब्रेकफास्ट. बिल्कुल टाइम पे आ चुका है. मैं फटाफट से खा लूँगी एंड आफ्टर दैट आई स्टार्ट गेटिंग रेडी बिकॉज फ्रेशन अप तो मैं हो ही चुकी हूँ, शावर भी मैंने ले लिया है. सो मैंने ब्रेकफास्ट में मंगाया ये फ्रूट सैलड एंड आई ऑल्सो वेंट फॉर दिस ब्रेड विद बटर एंड देन उसके बाद उन्होंने मुझे कुकीज़ दी बिकॉज मैंने टी मंगवाई थी तो उसके साथ कुकीज़ थी. मॉर्निंग टी पीने का मन कर रहा था सो आई ऑर्डर फॉर वन मसाला टी एंड उसके बाद मैंने आलू पराठा भी मंगाया बिकॉज आई लव आलू पराठा विद दही एंड अचार. सो येस एंड उसके बाद मेरा वाटरमेलन जूस था. तो ये सब था मेरे ब्रेकफास्ट में जो कि बहुत टेम्पटिंग लग रहा था एंड आई कांट वेट टू हैव दिस. सो आफ्टर हैविंग दिस फुलफिलिंग सा ब्रेकफास्ट जो कि खा के मुझे काफ़ी अच्छा लगा, मैंने बहुत इंजॉय करके आराम से टाइम लेके खाया. उसके बाद आई स्टार्टेड गेटिंग रेडी बिकॉज टाइम 1 घंटा था मुझ पे रेडी होने के लिए. तो मुझे टाइम पे रेडी होना था, जल्दी रेडी होना था टाइम से आज बिकॉज फर्स्ट डे था एंड मुझे लेट नहीं होना था एंड सब कुछ बिल्कुल टाइम पे करना था. सो मैंने फटाफट से रेडी होना स्टार्ट करा. सो एज़ यू कैन सी मैंने अपने हेयर तो कर लिए एंड उसके बाद अभी मैं मेकअप कर रही हूँ जो कि ऑलमोस्ट मेरा हो ही चुका है पूरी तरीके से. हे एवरीवन, वेलकम बैक. सो मैं रेडी हो चुकी हूँ एंड टाइम हो चुका है जाने का. 5 मिनट में कैब नीचे आ जाएगी. सो आई एम गोइंग डाउन राइट नाउ एंड या लेट्स सी हाउ द डे गोज टुडे. So as you all can see, I'm all ready to go, ready to leave for my first flight. The excitement level is just on another level. You can see मैं बहुत खुश लग रही हूँ, बहुत excited हूँ. So कैब आ चुकी है and मैं नीचे जा रही हूँ. I'm so happy and nervousness भी है बहुत ज़्यादा because obviously मैं first time flight कर रही हूँ as a cabin crew. So yeah, I'm so happy. I'm going to take you along with me जितना भी मैं दिखा सकती हूँ and let's hope for the best. सो आई एम ऑन माई वे टू द एयरपोर्ट. यहाँ से सिर्फ 10-15 मिनट लगते हैं एयरपोर्ट जाने में. होटल से बहुत पास है एक्चुअली एंड इस बीच आई वॉज जस्ट थिंकिंग द होल जर्नी कि कितनी जल्दी टाइम बीत गया एंड मेरी पहली फ़्लाइट का टाइम भी आ गया. सो मैं बेस पहुँच चुकी हूँ एंड यहाँ हमने चेक इन वगैरह किया एंड उसके बाद ब्रीफिंग वगैरह करके हम लोग फ़्लाइट के लिए निकल चुके थे. एंड येस आई एम वेरी एक्साइटेड फॉर माई फर्स्ट फ़्लाइट में पहुँचते सब कुछ देख के बहुत ही अच्छा लग रहा था. So I am back after operating 2 sectors. मेरी फर्स्ट फैम हो चुकी है and everything went so well. सो अभी मैं वापस जा रही हूँ अपने होटल. मेरी कैब आ चुकी है मुझे लेने. सो मैंने कैब फटाफट से बोर्ड करी एंड उसके बाद मुझे बहुत खुशी भी हो रही थी एंड ट्रस्ट में मैं बिल्कुल भी थकी नहीं थी. 2 ही सेक्टर्स थे तो अच्छे से निकल गई. काफ़ी कुछ सीखने को मिला बिकॉज ऑन बोर्ड चीज़ें बहुत अलग होती है. सो मैं होटल पहुँच गई हूँ अपने रूम पे. Hey everyone, so I'm back in my room from my fam flight and everything went good. काफ़ी मज़ा आया.
Lead was very good, and the other crew members were also very good, very helpful, cooperative, and supportive. So yeah, overall काफ़ी मज़ा आया. मेरे 2 सेक्टर्स थे, यहाँ से जयपुर से चेन्नई एंड चेन्नई से वापस जयपुर. सो ओवरऑल द एक्सपीरियंस वाज गुड. मैं नर्वस थी काफ़ी, बट जैसे ही सबसे मिली तो आई वाज लाइक या अच्छा फ्लाइट जाने वाला है ऐसा लगा था, बिकॉज एवरीवन वाज सो गुड. सो या अभी के लिए इतना ही. आई एम टायर्ड. आई जस्ट चेंज एंड गो फॉर माई डिनर. काफ़ी भूख भी लग रही है, एंड कल फिर से मेरी नेक्स्ट फैम फ्लाइट है, तो उसके लिए भी मुझे तैयारी करनी है. सो या दैट्स ऑल. I changed, got freshen up and then I ordered my dinner. डिनर में मैंने ये सब मंगवाया था, थोड़ा बहुत पास्ता एंड इंडियन फूड मंगवाया था. सो बहुत टेस्टी था खाना. एंड साथ ही मैं अपने पेरेंट्स एंड फ्रेंड्स से भी बात करती, बिकॉज आज मेरा फर्स्ट डे था. सो आई वॉज जस्ट टेलिंग देम व्हाट ऑल हैपेंड एंड कैसी मेरी फ़्लाइट रही. इसके बाद आई जस्ट गो टू स्लीप, बिकॉज कल मेरी एक और फैम फ्लाइट है एंड उसके लिए भी थोड़ी बहुत तैयारी करनी है मुझे. सो या दैट्स ऑल फॉर माई टुडेज वीडियो. आई होप यू गाइज लाइक इट. इफ़ यू डू देन प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल, लाइक दिस वीडियो एंड शेयर दिस with your friends. Lastly, ending my day with this delicious brownie. Bye bye, good night.